दोस्तों बलगम वाली खांसी होने पर या ठंड के कारण सीने में जकड़न और नाक जाम होने जैसी समस्याओं में ये 5 आसान उपाय अपनाकर आप आसानी से राहत पा सकते हैं। दोस्तों सर्दी के मौसम में जुकाम और खांसी की समस्या आम होती है। ठंड के मौसम में लोगों को सूखी खांसी के बजाय बलगम वाली खांसी की समस्या ज्यादा होने लगती है। इस तरह की खांसी में व्यक्ति को खांसी तो आती है, साथ ही बलगम या म्यूकस भी आता है। बलगम वाली खांसी होने पर सीना भारी लगता है और छाती में जकड़न महसूस होती है। दोस्तों ये खांसी आपको सुबह के समय ज्यादा परेशान करती है। आमतौर पर सीने में बलगम के ज्यादा जमा होने के कारण ऐसी समस्या होती है। इसी के कारण नाक से पानी या म्यूकस भी निकलने लगता है। दोस्तों इन सामान्य समस्याओं में दवा का सेवन करने से बेहतर है कि आप कुछ घरेलू उपाय अपनाएं जो प्राकृतिक होने के कारण नुकसानदायक भी नहीं है। तो आइए दोस्तों जान लेते हैं सर्दी में बलगम वाली खांसी और सीने में जकड़न से राहत देने वाले कुछ आसान से घरेलू उपाय। नंबर 1, सीने को भाप से सेके। दोस्तों सीने की जकड़न और खांसी की समस्या में गर्म भाप बहुत ही फायदेमंद होती है। इससे नाक का रास्ता खुल जाता है और सांस लेने में होने वाली परेशानी दूर हो जाती है। इसके लिए एक बड़े बर्तन में पानी को ढककर खूब गर्म कर ले ताकि बर्तन में ढेर सारी भाप बन जाए। दोस्तों अब तौलिए को सिर के ऊपर डालकर खुद को ढके और बर्तन का ढक्कन खोलकर पानी के भाप को सीने और नाक पर ले। दोस्तों अगर आपके घर में थोड़ा सा पिपरमिंट हो या यूकेलिप्टस का तेल हो तो उसे इस पानी में डाल दे। ये सादे पानी की अपेक्षा से ज्यादा फायदेमंद होगा। नंबर 2, अदरक की चाय पिए। दोस्तों खांसी जुकाम की समस्या में अदरक की चाय एक बेहद आसान घरेलू नुस्खा है। पुराने समय में दादी नानी इसी नुस्खे से सर्दी की इन आम समस्याओं को ठीक कर लेती थी। दोस्तों अदरक में ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटी इंफ्लेमेटरी भी गुण होते हैं। इसके अलावा अदरक में मौजूद खास एंटीऑक्सीडेंट जिंजरोल शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है। खांसी जुकाम की समस्या होने पर आप एक पैन में पानी गर्म कर ले और इसमें आधा चम्मच चाय पत्ती डाले और एक छोटा टुकड़ा अदरक कूटकर या काटकर डाल दे। दोस्तों इसे 5 मिनट तक पकाए और फिर गर्मा गर्म पिए। आप चाहे तो इस चाय को बनाते समय 5-6 तुलसी की पत्तियां भी डाल सकते हैं और मिठास के लिए 1 चम्मच शहद भी मिला सकते हैं। नंबर 3, शहद का करें इस्तेमाल। दोस्तों सोने से आधे घंटे पहले 1 या 1.5 चम्मच ऑर्गेनिक शहद खा ले। इससे भी आपके सीने में जमा कफ निकल जाएगी और खांसी की समस्या से जल्द राहत मिल जाएगी। शहद में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, इसलिए ये बैक्टीरिया को मारता है और शरीर को डिटॉक्स करता है। असली शहद खाने से आप सर्दी जुकाम और खांसी की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। नंबर 4, पानी पीने में न चूके। दोस्तों हमारे शरीर के लिए रोजाना पर्याप्त मात्रा में पानी पीना बहुत जरूरी है। कई बार पानी की कमी होने पर भी शरीर में कई तरह की बीमारियां हो जाती है। जुकाम या कफ की समस्या हो जाने पर आमतौर पर लोगों को प्यास कम लगती है या पानी पीने में अच्छा नहीं लगता, मगर ऐसी स्थिति में आपको कम से कम आधे से 3 लीटर पानी रोजाना पीना बहुत जरूरी है। दोस्तों पानी पीने से शरीर के बैक्टीरिया और वायरस पेशाब के साथ बाहर निकल जाते हैं, इसलिए बीमार होने पर आपको पानी जरूर पीते रहना चाहिए। नंबर 5, गुनगुने पानी से नहाए। दोस्तों सीने में जमे कफ को बाहर निकालने के लिए गुनगुने पानी से नहाना भी एक अच्छा विकल्प है, मगर यदि आपको बुखार है तो आपको नहाना नहीं चाहिए। इसके अलावा ये भी ध्यान रखें कि पानी गुनगुना हो, बहुत अधिक गर्म नहीं। नहाने के दौरान अपने सीने पर गुनगुना पानी डाले, इससे जमी हुई कफ हट जाएगी और आपका सीना खुल जाएगा। मगर ध्यान रखें कि तबीयत खराब होने की स्थिति में आपको बहुत ज्यादा देर तक नहीं नहाना चाहिए, इसीलिए 5-7 मिनट में जल्दी से नहाकर बाहर आ जाए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने जाना सर्दी में बलगम वाली खांसी और सीने में जकड़न से राहत देने वाले आसान से घरेलू उपाय। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये वीडियो काफी पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले और साथ साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और डेली नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे अच्छी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। तो दोस्तों हम जल्द ही मिलेंगे
एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।